क्या आपके बर्ड ब्रीडिंग नहीं कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें। आखिर क्या खा रहे हैं हमारे ये बर्ड दोस्तों। वैसे तो आप जानते होंगे ये क्या चीज़ हम अपने बर्ड को खिला रहे हैं, पर इसके अंदर हमने 1 2 3 4 इस प्रकार की चीज़ें मिला रखी हैं जिससे कि हमारे बर्ड जो है बहुत अच्छी ब्रीडिंग करते हैं, बहुत अच्छे अंडे और बच्चे देते हैं। अगर 4 अंडे दे रहे हैं तो 5 देंगे, 5 दे रहे हैं तो 6 और 7 तक अंडे देंगे और बहुत अच्छी क्वालिटी के बच्चे यहाँ पर ग्रो कराएंगे। पर उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको खिलाना पड़ेगा ये वाला फूड और इस फूड के अंदर मिलानी पड़ेंगी कुछ अलग अलग प्रकार की दवाइयाँ कौन सी हैं दोस्तों, जानने के लिए हमें कमेंट करें तो हम पूरे डिटेल वीडियो बता देंगे कि इसके अंदर हमने क्या मिलाया है और अपने बर्ड्स को हम क्या खिला रहे हैं, जिससे कि हमारे बर्ड बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और बहुत अच्छी ब्रीडिंग करने वाले हैं दोस्तों।